श्री गुरु ग्रंथ साहब सवैये महले पहले के एक ਓਂਕਾਰ सतगुर प्रसादी। एक मणि पुरखु त्याई वरदाता, संत सहारू सदा बिखियाता। तासु चरण ले रिते बखाई, तम परम गुरु नानक गुण गाऊं। ये 10 सवैये भाट कलश हार के गुरु नानक जी की स्तुति में कहे गए हैं। मन में वरदान देने में समर्थ उस परम पुरुष का ध्यान करके जो संतों का आश्रय तथा प्रत्यक्ष दीख पड़ने वाला है, उसके चरण हृदय में बसा लो और परम गुरु नानक देव जी के गुण गाओ। एक मणि पुरखु त्याई वरदाता, संत सहारू सदा बिख्याता। तासु चरण ले हृदय वसावी, तऊ परम गुरु नानक गुण गाओ। सुखों के सागर परम गुरु के गुण गाओ, जो पापों को दूर करने वाला एवं वाणी को पवित्र वाणी का सरोवर है। गंभीर धैर्यशील तथा बुद्धि विशाल लोग उसी के गुण गाते हैं। बड़े बड़े योगी तथा सन्यासी उसी का ध्यान करते हैं। आत्म रस को जानने वाले इंद्र आदि देवता एवं प्रहलाद आदि भक्तजन उसी का गुण गाते हैं। कल नाम का कवि कहता है कि मैं उस गुरु नानक जी का यशोगान करता हूँ जिसने राजयोग, परम योग, हठ योग, मंत्र योग, लय योग से ऊपर को अपनाया था। गाँव गुण परम गुरु सुख सागर, दुरत निवारण शबद सरे। गावी गंभीर धीर मति सागर, जोगी जंगम ध्यान तरे। गावी इंद्र आद भगत प्रहलाद आदिक आत्म रसु जिन्ना जानियो। कवि कल सुध सुन, गाँव गुरु नानक राजू जोगो जिन्ना मानियो। हरि रस युक्त एवं समस्त शक्तियों से मंडित गुरु नानक जी का गुण राजा जनक आदि एवं युक्ति प्रवीण अन्य योगेश्वर भी गाते हैं। सनक सनक सनंदन आदि सिद्ध साधक आदि मुनि जन सभी उस मायातीत ब्रह्म स्वरूप नानक के गुण गाते हैं। धौम्य ऋषि एवं भक्ति भाव द्वारा स्थिर पद वाला ध्रुव भी, जिन्होंने परम रस को प्राप्त किया था, उसी हरि के गुण गाते हैं। काल कवि कहता है कि मैं भी उसी गुरु नानक का यशोगान करता हूं जिसने राजयोग को अपनाया था। गामी जनक आदि जुगति जगेश्वर, हरिरस पूर्ण सरख कला। गामी सनक आदि साध सिद्ध आदिक मुनि, जन गामी अच्छल छला। गावे गुण तमु अटल मंडलवे, भगति पाई रसु जानियो। कवि कल सुध सु गाऊं गुरु नानक, राजू जोगो जिन्नी मानियो। कपिल आदि योगेश्वर ऋषि उस अनंत ब्रह्म के श्रेष्ठ अवतार गुरु नानक के स्तोत्र गाते हैं। जमदग्नि का पुत्र परशुराम भी उस हरि का गुण गाता है जिसने स्वयं हाथ में परशु लेकर के श्री राम को निस्तेज कर दिया था। उद्धव, क्रूर, विदुर सब उस हरि के गुण गाते हैं जिसने सर्वात्म ब्रह्म को जान लिया था। कवि कल भी उसी गुरु नानक जी का यश गाता है जिसने राजयोग का पथ अपनाया था। गावी कपिल आदि जोगेश्वर अपरंपार अवतार वरो। गावे जमदग्नि परमेश्वर, कर कुठारो रघु तेज हरियो। उद्धव क्रूर विद्रु गुण गावे, सर्व उत्तमो जिन्ना जानियो। कवि कल सुध सु गाऊ गुरु नानक, राजू जोग जिन्नु मानियो।
चारों वर्ण, 6 शास्त्र, ब्रह्मा आदि स्वयं सब गुरु नानक जी के गुण गाते हैं। उस प्रभु हरि के गुण गाते हैं, गुणों का स्मरण करते हैं। शेष नाग भी अपनी हजारों जीवों से सदैव आदि अनंत प्रेम रस मग्न गुण गाता है। जिसने अकाल पुरुष में निरंतर ध्यान लगाया, उसकी स्तुति वैरागी शिव शंकर भी गाते हैं। कवि कल कहता है कि मैं उसके गुण गाता हूं जिसने राजयोग को अपनाया। गामी गुण बरन चारी खट दर्शन, ब्रह्मा आदिक सिमरथि गुना, गावे गुण ससु सहस जिया, रस आदि अंति लिव लागी तुना, गावे गुण महादेव बिरागी, जिन्ना ध्यान निरंतरी जानियो, कभी कल सुध सु गाऊं गुरु नानक, राजू जोगो जिन्ना मानियो। राजयोग को अपनाया है, गुरु नानक जी ने राजयोग को अपनाया है। स्वयं निर्वैर प्रभु हरि उनके हृदय में बसता। उन्होंने हरि नाम जप करके स्वयं मोक्ष पाया है और समूची सृष्टि को भी तार लिया। सनक आदि का ब्रह्मा पुत्र एवं जनक आदि राज ऋषि युग युग में उस हरि के गुण गाते हैं। वह गुरु नानक धन्य है, जगत में उसका जन्म लेना सफल है। कवि कल कहता है कि हे गुरु नानक जी, पातालपुरी से भी तुम्हारी जयकार हो रही है। तुम हरि नाम रसिक एवं राज योग को अपनाने वाले। राजू जोगो मान्यो बस्यो, निर्वैरु रवंतरु, सृष्टि सकल उदरी नाभि, ले तरियो निरंतरी, गुण गामी सनक आदिक आदि जनक आदिक जुगै लगी, तनि तनि कुरु तनि जन्मो, सकियथु पलो जगी, पातालपुरी जयकार तुनी, कवि जन कल बखानियो, हरि नाम रसिक नानक गुरु, राजू जो गुते माने। हे नानक जी, सतयुग में भी तुमने राजयोग पथ अपनाया था और तब राजा बलि को छलने के लिए 52 अवतार धारण करना रुचा था। त्रेता युग में भी तुम ही थे जो राम रघुवंशी कहलाए थे। द्वापर युग में कृष्ण मुरारी के रूप में तुनी ने कंस को कृतार्थ किया, मुक्ति दी और उग्रसेन को राज्य सिंहासन पर बिठाया तथा भक्तजन का अभेदान दिया है। कालयुग में भी तुम ही परमानिक हो और कभी गुरु अंगद, कभी गुरु अमरदास कहलाए हो। ये तो अकाल पुरुष की आज्ञा है कि गुरु नानक जी का राज्य अविचल और अटल चारों युगों में है। सतयुगी ते मानियो छलियो बलि 52 पायो, ते मानियो रामो रघुवंशु कहायो, द्वापरी कृष्ण मुरारी कंस के तार्थिकियो, उग्रसेन को राजू अभे भक्त जन दियो, करी जुगो परमानु नानक गुरु अंग तु अमरु कहायो, श्री गुरु राजू अविचलो अटलो आदि पुरखी फरमायो। रविदास भक्त सदा उसके गुण गाता है। जय देव त्रिलोचन नाम देव कबीर आदि भक्त और संत सदा एक युक्ति होकर के समलोचन गुरु नानक जी के गुण गाते हैं। भक्त बैनी भी उसी रमन करता और गुरु ज्ञान द्वारा दृढ़ समाधिस्थ रह करके परमात्मा हरि के अतिरिक्त और किसी को नहीं मानता। शुकदेव, परीक्षित तथा गौतम ऋषि सब उसी के गुणों में विचरते हैं। कवि कल भी उसी का यशोगान करता है जिसकी नित्य नवीन शोभा सदा संसार को प्रभावित कर रही है। गुण गावे रविदासो भगतु जय देव त्रिलोचन, नामा भगतु कबीरु सदा गावी समलोचन,
भगतु बैनी गुण रवे सहजी आत्म रंगे बहाने। जोग ध्यानी गुर ज्ञानी बिना प्रभ अवरु न जाने। सुख देऊं परीक्षितो गुण रवे गौतम रिखी जसु गायो। कवि कल सुसु नानक गुर नित नव तनु जगी छायो। पाताल लोक में भी भुजंग आदि भक्त शेष नाग आदि उनके गुण गाते हैं। शिवजी उनका नाम जपते हैं। योगी सन्यासी यति सब उनके गुण गाते हैं। मुनि व्यास तेज जी जिसने वेदों और व्याकरण का पारायण किया उन्हीं के गुण गाते हैं। जिसके हुक्म से समुची सृष्टि रूपायित हुई है वह ब्रह्मा भी उनके गुणों का उच्चारण करता है। जिसने ब्रह्मांड में पूर्ण ब्रह्म को निर्गुण एवं सगुण रूपों में एक समान पहचाना है और सहज योग प्रभु नाम जाप द्वारा प्राप्त मोक्ष पत्ति को स्वीकार किया है, कवि काल उसी के गुण गाता है। गुण गावी पायाली भगत न गादि भुयंगम। महादेव गुण रवे सदा जोगी जति संगम। गुण गावे मुनि ब्यासु जिनी वेद व्याकर विचारिय। ब्रह्मा गुण उचरे जिन्ना हुक्मी सब सृष्टि सवारिय। ब्रह्मंड खंड पूर्ण ब्रह्म गुण निर्गुण सब जानियो। जपु कल सुजसु नानक गुर सहजु जोगु जिन्ना मानियो। नौनाथ योगी गोरखनाथ मच्छंदरनाथ आदि के गुण गाते हुए उसे सत्य स्वरूप में जुड़ा हुआ मान करके धन्य धन्य पुकारते हैं। चक्रवर्ती कहलाने वाले मनधाता भी उनके गुण गाते हैं। सातवें पाताल में बसने वाला राजा बलि भी गुण गाता है। सदा अपने गुरु के संग विचरण करते हुए पार्थरी योगी के गुण उच्चारता है। दुर्वासा ऋषि पुरुरवा महीपति एवं अंगरा मुनि ने भी यश गाया है। कवि कल भी घट घट में स्थिर भाव से व्याप्त गुरु नानक जी का यश गाता है। गुण गावी नवनाथ तनी गुरु साची समायो। मनदाता गुण रवे जैन चक्रवे कहायो। गुण गावे बलि राउ संपत पाताली बसंतो। पथरी गुण उचरे सदा गुर संगी रंतो। दुर्दा परुरव अंगरे गुरु नानक जसु गायो। कवि कल सुजसु नानक गुर कटी कटी सहज समायो। सवैये मैले दूजे के दो एकम का सतगुर प्रसादी। सोई पुरखु तनु करता कारण करतारु करण समर्थो। सतगुरु तनु नानको मस्तकी तुम तरियो जिनी अथो। न तरियो मस्तकी अथु सहजी अमी बुठल छजी। सुरी नर गन मुनि बोहिया गाजी। मारियो कंटक कालू गरजी तावतु लियो। बरजी पंचभूत एक करी राखी ले समझी। जगो जीतू गुरद्वारी खेली समस्त सारी। रथ उन मनी लिव राखी रिंकारी। कहु कीर्ति कलश हार सपत दीप मजार। लैना जगत्र गुरु परसी मुरार। कर्ता पुरुष सृष्टि का सृजक समर्थ स्वामी धन्य है। वह सतगुरु नानक भी धन्य है। हे गुरु अंगद जी जिसने तुम्हारे माथे हाथ रखा है। गुरु नानक जी ने जब सहज ही तुम्हारे मस्तक पर हाथ रखा तो ऐ गुरु अंगद तुम्हारे हृदय में अमृत वर्षण हो गया। अमृत की बौछारों से देवता मनुष्य मुनिगण ऋषि आदि सब प्रत्यक्षता भीग गए। तुमने ऐ गुरु अंगद कष्ट प्रद काल को मार करके भगा दिया।
भटकते हुए मन को संयत कर लिया एवं काम क्रोध आदि 5 दुष्टों को एकाग्र कर लिया। हे गुरु अंगद, तुमने गुरु नानक जी के द्वार पर समर्पित होकर के जगत को जीत लिया। तुम समता की बाजी खेल रहे हो। उन मनी अवस्था में तुमने अपनी वृत्ति सदा निरंकार से जोड़ रखी है। कवि कल संहार कहते हैं कि भाई लैने बाद में गुरु अंगद जी की कीर्ति गुरु चरणों का स्पर्श करके गुरु नानक जी की सेवा में आकर के सारे संसार में सप्तद्वीप में फैल गई। कहूँ कीर्ति कलश आरस पत दीप मजार लैना जगत्र गुरु परसिम मुरार। जिसकी दृष्टि अमृत की धारा के समान पापों को खोद करके दूर कर देने में समर्थ है, उसके द्वार का दर्शन करने मात्र से ज्ञान आदि अंधेरा दूर हो जाता है। जो लोग उसके शब्द का अपने का कठिन कार्य सहर्ष करते हैं, उन्हें उसने मुक्त कर दिया, उसके बोझ दूर हो गए हैं। वे सत्संगति में सहज अवस्था का महत्व जान लेते हैं। गुरु के वचनों से जागृत अवस्था को प्राप्त होते हैं और वे सदा विनम्रता एवं प्रेम में रहते हैं। कवि कलश हार कहता है कि भाई लैने की याद में कि बाद में गुरु अंगद कीर्ति गुरु चरणों का स्पर्श करके गुरु नानक जी की सेवा में आकर के सारे संसार सप्तद्वीप में फैल गई। जाकी दृष्टि अमृत धार कालुक खनी उतार तिमर अज्ञान जाई बरस द्वार। ओई जो सेवी शब्दों सारू गाखड़ी बिखम कारते नर पव उतारी किए निरपार। सत्संगति सहज सारी जागीले गुर विचारी। निमरी मूत सदीव परम प्यारी कहु कीर्ति कलश हार सपत दीप मजार लैना जगतर गुरु परसिम मुरारी। हे गुरु अंगद, तुमने अपार हरि नाम को हृदय में स्थिर किया। तय तऊ दड़ियायो नामो अपारो। तुम्हारी निर्मल शोभा सुविस्तृत है और तुम साधकों सिद्धों और संत जनों का जीवन आश्रय। विमल जासो बिथारू साधिक सिद्ध सजन जिया को आधारो। हे गुरु अंगद, तुम तो राजा जनक के अवतार हो। निर्लिप्त तुम्हारा वचन संसार में श्रेष्ठ है। तुम संसार में जल में कमल समान निर्लिप्त रहते हो। तुम कल्पतरु के समान समस्त कष्टों को दूर करने वाले, संसार के त्रय को दूर करने वाले हो। संसार के त्रिविध त्रिगुणात्मक जीव सब तुम्हारे चरणों में लगन लगाते हैं। कवि कलशहार कहता है कि भाई लेने के बाद में भाई लेना ही गुरु अंगद कहलाए। कीर्ति गुरु नानक जी के चरण स्पर्श से सारे संसार में सप्तद्वीप में फैल गई। तय तुम दरियायो नाम अपारू बिमल जासु बिथारू साधिक सिद्ध सुजन जिया को आधारू। तू ता जनक राजा अवतारू शब्दों संसारी सारू रही जगत्र जल पदम विचार। कृप तरु रोग विदारू संसार ताप निवारू आत्म त्रिविध तेरे एक लिवतार। कहूँ कीर्ति कलश हार सपत दीप मजार लैना जगत्र गुरु परसिम मुरार। तुम्हें प्रभु के दरबार में प्रतिष्ठा प्राप्त है। तुम जाने माने गुरु नानक जी के सेवक हो। तुमने अजगर समान मन को साध करके अंतर्मुखी कर लिए। तेता हदरथि पायो पानु सेवियो गुरु परवानु साधी अजगुरु जिन्ना किया अनुमानु। तुम्हारा दर्शन हरि दर्शन के समान है। तुम आत्मवान ज्ञानी हो। तुमने सर्वकाल सर्वजनीन
स्थिर चित्त ऐसे गुरु का दामन पकड़ा है जिसकी दृष्टि प्रभु रूप पर टिकी है, जिसकी बुद्धि स्थिर सुस्थान पर दृढ़ है और जो शील का कवच धारण कर माया का नाश करता है। ये गुण गुरु नानक देव जी ने बताए गए हैं, जिनकी शरण गुरु अंगद ने ली थी। कवि कलसार कहता है कि पाई लेने की कीर्ति गुरु नानक जी के चरण स्पर्श से सारे संसार में सप्तद्वीप में फैल गई। हरि हरि दरस समान आत्मा वंत ज्ञान जानिय अकल गति गुर परवान। जाकी दृष्टि अचल ठान विमल बुद्धि सुदान पहिरी शील सनाहु शक्ति बिदारी। कहु कीर्ति कलसहार सपत दीप मजार लेना जगत्र गुरु परसिम मुरार। दृष्टि तरत तम हरन दहन अग पाप पर नासन। शब्द सुर बलवंत काम अरु क्रोध विनाशन। लोभ मोह वशीकरण शरण जाचक प्रतिपालन। आत्म रत संग्रहण कहन। अमृत कल डालन सतगुर कल सतगुर तिलकु सती लागे सोपे तरे। गुर जगत फिरन सिंह अंगरऊ राजू जोगू लेना करे। हे गुरु अंगद, तुम्हारे दृष्टि उठाते ही अज्ञान रूपी अंधेरा नष्ट हो जाता है। तुम पापों को जला देने वाले एवं पाप विनाशक हो। तुम शब्द ब्रह्म को पहचानने वाले सच्चे शूरवीर हो। तुमने काम क्रोध आदि को नष्ट कर दिया है। तुम लोभ मोह को वश करने वाले हो और शरण की याचना करने वाले के प्रतिपालक हो। तुमने आत्मिक शक्ति का भंडार एकत्रित किया है और तुम्हारे वचन अमृत के स्तोत्र हैं। कवि कलसंहार कहता है कि गुरु अंगद शिरोमणि गुरु हैं, जो मनुष्य उनके सत्य में विश्वास लाता है वह पार हो जाता है। जगत का गुरु फिरन सिंह बाबा फेरू का पुत्र लेना गुरु अंगद बन करके राजयोग भोगता है। गुरु जगत फिरन सिंह अंगरऊ राजू जोगू लेना करे। तुम्हारी लगन सदा मायातीत ब्रह्म में लगी रहती है। तुम्हारी करनी स्वतंत्र और चारू है। अपने निर्मल विचारों के ही कारण तुम फलों से लदे पेड़ की तरह झुकते और लोगों की भीड़ संहारते हो। तुमने इस तत्व को पा लिया है कि ब्रह्म आश्चर्य युक्त लीलाधर तथा अदृश्य होते हुए भी सर्वव्यापक है। तुमने अपनी सुंदर वाणी रूपी किरणों के द्वारा अमृत द्वारा सब जीवों को सहज भाव से खींच दिया। तुमने एक गुरु अंगद अपने गुरु नानक वाला स्थान पा लिया और सत्य संतोष को ग्रहण किया। कवि कलशहार कहता है कि जिन जनों को पाई लेने के दर्शन हुए हैं वे परमात्मा का स्पर्श कर गए। सदा अकल लिव रहे करन स्यो इच्छा चार। द्रुम सपूर जियो नीवे खवे कसु विमल विचार। इह तत् जानियो सर्वगति अलख बिडानी। सहज पाई संचियो किरण अमृत कल बानी। गुर गामी परमाणु ते पायो संतु संतोखु। ग्राहजी लियो हरि परस्यो कलु समूल वे जन दर्शनु लेने पेयो। तुम्हारे मन में गुरु के लिए परम विश्वास जगा। स्वयं गुरु नानक जी ने तुम्हें गंभीरता प्रदान की है, हरि तक रसाई दी है। तुम्हारे शीर से विनाशक विष मोह माया दूर हो गया और तुम्हारी अंतरात्मा ने
हरि नाम अमृत पान कर लिए। जिस अदृश्य परमात्मा ने युग युग तक अपनी शक्ति को स्थायी बना रखा है, उसका प्रकाश तुम्हारे गुरु अंगद के हृदय में जागृत हुआ है। जो प्रभु एक समान सब में व्याप्त हैं, उसी के ध्यान में सतगुरु अंगद की नित्य समाधि लगी रहती। जो उदार चित्त हैं, निर्धनता निवारक हैं तथा जिसे देखते ही पाप त्रस्त हो जाते हैं। कवि कलशहार कहता है कि वह सदा सप्रेम सहज भाव से अपने जिहा से उसी गुरु अंगद का यश गाते हैं। मणि बिसासु पायो गहरी गुहु हदरथी दियो, गरल नासो तनी नथियो, अमियो अंतर गति पियो, रिद्धि बिगासो जागियो अलखी, कल तरी जुगंतरी, सतगुरु सहज समाधि रव्यो समान निरंतरी। उदारो चित्त व दारिद हरन, पिंखते कलमल त्रसन, सदरंगी सहजी कलु उचरे, जसु जंपो लैने रसन। हरि नाम सब रोगों की औषध है। हरि नाम ही सबका आधार है और नाम की समाधि ही सुख का स्तोत्र है। हरि नाम की पताका सदा लहराती रहती है। कवि कलश कहते हैं कि हरि नाम के प्यार से ही गुरु अंगद की सत्ता है। देवता और मनुष्य सभी हरि नाम से सुबंधित है। जिसने भी गुरु अंगद से हरि नाम रस प्राप्त किया है, उसका सत्य आचरण सूर्य के समान प्रकाशित है। ऐसे गुरु अंगद के दर्शन और स्पर्श में 68 तीर्थों में स्नान के समान पावन है। नामो अक्तो नाम आधारो, अरु नामो समाधि, सुखो सदा नाम निशानु सोहे, रंगी रतो नाम सो, कल नामो सुरी नरा बोहे, नाम परसु जिनी प्यो सत्य प्रगट्यो, रवि लोई दर्शनी परसिए, गुरु के 8 मजनी होई। गुरु अंगद देव जी के लिए सत्य ही तीर्थ है, सत्य ही स्नान है और उनका भोजन भी सत्य ही है। वह सदैव सत्य स्वरूप प्रभु हरि का नाम उच्चारण करते हुए शोभता है। सच्चू तीर्थु सच्चू स्नानो, अरु जोबनो पाऊ सच्चू सदा, सच्चू पाकंथु सोहे, सच्चू पायो गुर शब्दी, सच्चू नामो संगति पोहे। जिसु सच्चो संजम वत्तो, सच्चो कवि जन कल बखानो, दर्शनी परसिए गुरु के सच्चू जन्म परवानो। गुरु अंगद ने अकाल पुरुष का सत्य नाम अपने गुरु नानक से प्राप्त किया। इस सच्चे नाम को सुगंधी समूची सत्संगति में प्रसारित है। कवि कलश कहते हैं कि जिस गुरु अंगद का संयत व्रत सब कुछ सत्य स्वरूप परमात्मा ही है, उस गुरु अंगद के दर्शन और स्पर्श से जन का जन्म सफल हो जाता है, उसे हरि नाम की प्रीति प्राप्त होती है। दर्शनी परसिए गुरु के सच्चू जन्म परवानो, जिसु सच्चू संजमो वतो, सच्चू कवि जन कल बखानो। गुरु अंगद की अमृतमय दृष्टि सबका कल्याण करती है, समस्त पापों की मलिनता दूर करती है। और जिस गुरु अंगद ने अपने बल से काम क्रोध लोभ मोह आदि को वश में कर रखा है, जिसके मन में सदा सुख बसता है और जो संसार के दुखों को दूर करता है, वह गुरु अंगद नव निधियों का दरिया है, जिसमें हम सब अपने जीवन की कालिमा धो लेते हैं। कभी कलशहार या टल अथवा कल, ये एक ही भाट के नाम माने जाते हैं। कहता है कि सहज अवस्था में स्थिर होकर के गुरु की सेवा करो। उसके गुरु अंगद के दर्शन और स्पर्श से
जन्म मरण आवागमन के दुखों का अंत हो जाता है। अमी दृष्टि शुभ करे, हरे अग पाप सकल मल, काम क्रोध अरु लोभ मोह, वसी करे सभ्य बल। सदा सुखो मणि वसे, दुखो संसार खोवे, गुरु नामनिधि दरियाऊ, जन्म हम कालख तोवे। सो कहूँ तल गुरु सेविये, अहिनसी सहज सुभाई, दर्शनी परसिए गुरु के, जन्म मरण दुख जाए।